हर दोपहर मेरा कच्चा घर भट्ठी की तरह तपता था। लू के थपेड़े दीवारों को चीर कर अंदर आते और बच्चे गर्मी से बेहाल रहते। लोग कहते गोबर तो गंदगी है, बीमारी फैलाएगा, पर मुझे उसमें अपने घर की ढाल दिखती थी। मैंने गोबर को मिट्टी और भूसे में मिलाया और दीवारों पर फेर दिया। सबको लगा बदबू आएगी, पर सूखते ही जादू हुआ। बाहर आग बरस रही थी, पर घर के अंदर सुकून वाली ठंडक थी। राज था थर्मल इंसुलेशन। गोबर की ये परत सूरज की गर्मी को सोख लेती है, उसे दीवार पार करके अंदर आने ही नहीं देती। और सर्दियों में यही परत घर की गर्माहट को बाहर जाने से रोकती है। सिर्फ तापमान नहीं, मैंने देखा कि अब घर में कीड़े, चींटियां और बिच्छू नहीं आता। गोबर की गंध में प्राकृतिक एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो कई रोगाणुओं और कीड़ों को दूर रखते हैं। बिना बिजली, बिना एसी, गोबर और मिट्टी के इस संगम ने हमारे कच्चे घरों को मौसम की हर मार से बचाया। ये लेप गंदगी नहीं, हमारा सुरक्षा कवच था।